रिकॉर्डिंग ओके या सो सेकंड चैप्टर वर्क एनर्जी एंड पावर ओके दिखाई दे रहा ना तुमको एक सेकंड ओके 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 दिस वन वर्क एनर्जी एंड पावर दिस इज मच मोर ज़ूम्ड इन ओके So starting maybe we are having the definitions of these basic different terms work energy or power theek hai power ke bare mein chalo hum log thodi der baad mein study karenge first let us talk about work and energy okay work aur energy ke bare mein sabse interesting cheez pata hai kya hai both of them are having same unit joules work is measured in terms of joules and energy is also measured in terms of joules okay so why is it like that okay ab imagine karo ke tumhare paas do container hai theek hai ek container ke andar liquid is filled up okay ek container ke andar tumne kya kiya hai tumne pani ko pura filled up karke rakh diya okay aur dusra container khali hai so initially one container is filled up second container is empty fir tumne kya kiya you take the first container and you pour it down in the second container so second case mein kya rahega first container is empty सेकेंड कंटेनर इज फुल ओके दोनों के अंदर पानी ही है दिस इज द सेम काइंड ऑफ एनालॉजी बिटवीन वर्क एंड एनर्जी स्टार्टिंग में एनर्जी ज्यादा होता है वर्क नहीं हुआ है ओके फिर धीरे धीरे क्या होता है कि एनर्जी इज स्पेंट एंड इट इज स्पेंट टू परफॉर्म अ सर्टन अमाउंट ऑफ वर्क ओके एंड बिकॉज बोथ ऑफ दिस कंटेनर्स दे कंटेन वाटर ओनली बिकॉज बोथ वर्क एंड एनर्जी आर बींग डन यूजिंग सेम एनर्जी ओनली हेंस द यूनिट इज सेम जूल्स वर्क पर सिर्फ क्या है कि एनर्जी स्पेंड हो गया जो एनर्जी स्पेंड हो गया खत्म हो गया उसको मैं क्या बोलूंगा वर्क डन ओके सो डेफिनेशन ऑफ वर्क डन इज गिवन ये इसका मैं मार्किंग वाला जो है वो मैं सेंड करूंगा तो जो जो मार्किंग रहेगा वो तुमको लर्न करके देना पड़ेगा वर्क इज सेड टू बी डन ओनली व्हेन द फोर्स अप्लाइड ऑन अ बॉडी मेक्स द बॉडी मूव ओके व्हिच मींस देयर इज अ डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी ओके लेट अस कंसीडर दिस एग्जांपल देयर इज अ कार एंड द बॉय इज पुशिंग द कार ओके even if the boy spends the entire day pushing the car and the car if it does not move then the amount of work done is how much it is equal to zero okay to bachcha pure din se dhakka mara ja raha hai aur gaadi 1 inch bhi move nahi hua to at the end of the day the amount of work done is zero despite of the fact ki wo bachcha thak jayega theek hai bachcha thak jayega he will be exhausted he will be saying ki mera matlab pura energy khatam ho gaya but fir bhi yahan pe work done nahi hua theek hai and one more thing displacement of the body yahan pe kya likha hua displacement of the body okay now what is the meaning of the displacement displacement matlab difference between the initial and the final position which means ke if you are going in a circular lap okay now suppose imagine karo ke let me just draw it side mein suppose you are moving in this lap in this circle okay ab ye gaadi yahan par hai suppose point a ye kya ho gaya ye point a ho gaya point a pe ये बच्चा जो है ये बच्चा ये गाड़ी को धक्का मार रहा है ये वाली गाड़ी को धक्का मार रहा है ओके और पॉइंट ए से पूरा मूव करते करते लैप कंप्लीट कर करके उसने पूरा दिन धक्का मारा गाड़ी मूव हो रहा है ठीक है तो पावरफुल बच्चा है अभी वो धक्का मारा तो गाड़ी मूव हो रहा है ओके मूव करते करते वापस पॉइंट ए पे ही आ गया इट केम बैक टू द इनिशियल पॉइंट सो एट दिस पर्टिकुलर केस डिस्प्लेसमेंट डी इज इक्वल टू हाउ मच डिस्प्लेसमेंट डी इज इक्वल टू अगेन इट इज इक्वल टू हाउ मच जीरो बिकॉज इनिशियल पोजिशन एंड फाइनल पोजिशन इज सेम ना Hence, there is no amount of displacement. So, at this particular case also, the amount of work done, W is equal to how much? W is equal to zero. Work done is equal to zero. ठीक है, समझ में? तो पहला केस हम लोगों ने देखे कि बच्चा दिन भर धक्का मार रहा है लेकिन गाड़ी मूव नहीं हो रहा तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा ऐसे केस में वर्क डन इज इक्वल टू जीरो एंड सेकेंड केस में क्या है कि द कार मूव्स एंड इट कम्स बैक टू द इनिशियल पोजिशन हेंस डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू जीरो तो यहाँ पर भले गाड़ी मूव हो रहा है भले गाड़ी पूरा एक लैप कंप्लीट कर रहा है बट बिकॉज इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन इज सेम डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू जीरो एंड इफ डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू जीरो देन द वर्क डन विल आल्सो बी इक्वल टू हाउ मच इट विल बी इक्वल टू जीरो गॉट इट तो ये हो गया हमारा डेफिनेशन वर्क डन का लेट अस गो टू द नेक्स्ट पेज ओके इफ यू आर हैविंग एनी डाउट यू कैन जस्ट टाइप इट आउट आई विल एक्सप्लेन इट ओके This is the same thing. No motion. Wall ko dhakka mara hai, toh again work done is equal to how much zero. Then measurement of work. What is the formula which is used to measure the amount of work done?
Okay, the definition is given over here. Okay, the amount of work done by a force is equal to the product of force and displacement. Okay, यहाँ पे बहुत क्लियरली दिया हुआ है प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट. तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म क्या है, वर्क ओके इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट. ओके सो विच मीन्स अगर मैं ये स्टेटमेंट को लिखने जाऊंगा तो सेंटेंस क्या बनेगा, फॉर्मूला क्या बनेगा, वर्क इज इक्वल टू फोर्स, प्रोडक्ट मीन्स इनटू है ना, प्रोडक्ट मीन्स इनटू प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी, दैट्स इट. तो ये डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन बेसिकली फॉर्मूले को ही सेंटेंस फॉर्म में लिख दिया, दैट्स इट, ऑफ द पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन ऑफ द फोर्स इन द डायरेक्शन ऑफ द फोर्स. ओके सो मतलब बेसिकली वी विल कंसीडर द डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन ऑफ फोर्स. जैसे पॉइंट ए यहाँ पर है, फोर्स यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट भी उसी डायरेक्शन में पैरेलल ऐसा हो रहा है, ठीक है. सो दिस मीन्स along the point of application of the force in the direction of the force. The force direction mein displacement itna hua. Initially particle tha A pe, abhi particle chala gaya B pe, displacement is equal to how much? S. Force is equal to how much? F. So therefore W is equal to, work done is equal to force F, F into S. Force into displacement. That's it. Understood? To ekdam simple formula hai. ठीक है, ये फॉर्मूला हम लोग को यूज करने का है आगे जाके सारे सम्स के अंदर. ये चैप्टर में सम्स भी है, ये सम्स के अंदर यही फॉर्मूला यूज होगा. ओके हेंस द फॉर्मूला फॉर वर्क डन W इज इक्वल टू हाउ मच F इनटू S. ओके सो हियर वी अज्यूम दैट द फोर्स डज नॉट चेंज ड्यूरिंग द डिस्प्लेसमेंट. ओके वी आर अज्यूमिंग दैट द एंटायर फोर्स इज सेम, F इज नॉट चेंजिंग. ओके F इज सेम ओनली. ओके अगर F चेंज होगा तो फिर वर्क डन भी चेंज हो जाएगा. इफ अ फोर्स एक्ट ऑन द बॉडी एंड बॉडी डज नॉट मूव, डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, देन नो वर्क इज डन. अगेन लाइक द बॉय इज पुशिंग द वॉल एंटायर डे, ही केप्ट पुशिंग द वॉल बट द वॉल डिड नॉट मूव, डिस्प्लेसमेंट इज जीरो. इफ डिस्प्लेसमेंट इज जीरो देन द वर्क डन इज आल्सो इक्वल टू हाउ मच, जीरो. ओके नाउ नेक्स्ट टॉपिक, W इज इक्वल टू F इनटू S cos थीटा. ओके F इनटू S cos थीटा, अभी ये कैसे होगा, अभी देखो कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो मूवमेंट है वो फोर्स के डायरेक्शन में नहीं होता. ओके इसका मतलब क्या है, अज्यूम करो कि देयर इज अ ब्लॉक लाइक दिस. ओके देयर इज अ ब्लॉक, एक पत्ता रखा हुआ है, ठीक है. अभी क्या हो गया कि वी अप्लाइड अ पर्टिकुलर फोर्स इन दिस डायरेक्शन. ओके इन दिस डायरेक्शन, ये जो एरो जिस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में हमने फोर्स ऐसा अप्लाई किया. समटाइम्स बिकॉज ऑफ द वेट ऑफ द पर्टिकुलर रॉक, मैं डायरेक्टली सेंटर ऑफ मास पे वेट नहीं दे रहा हूँ मैं, ठीक है, ये सेंटर ऑफ मास है, मैं उधर वेट नहीं दे रहा हूँ, मैं साइड में वेट दे रहा हूँ, तो ये रॉक ऐसा मूव नहीं होगा. ओके इट विल मूव इन अ पर्टिकुलर एंगल, ये ऐसा मूव होगा, इट विल स्टार्ट मूविंग लाइक दिस, इट विल नॉट मूव लाइक दिस. ये ऐसा मूव सीधा फोर्स के डायरेक्शन में नहीं जाएगा. सो इन दिस केस इफ आई एक्सटेंड द डिस्प्लेसमेंट एंड फोर्स, देयर इज एन एंगल theta over here. Okay, there's an angle theta. Okay, same thing is mentioned in this particular diagram. Okay, ek block aisa rakha hua hai sloping surface ke upar, ye surface pahad ki tarah hai, sloping surface hai. Okay, to main yahan pe aisa push kar raha hu usko, f ko main ye block ko aisa main dhakka de raha hu, to ye jo block hai wo pura surface tod ke to aage nahi jayega na, ye surface ke upar hi move hoga, hai na. I'm applying force in this particular direction, and the object is moving in this direction. It is moving in this direction, hai na? So it is forming a particular angle theta. It is forming a particular angle theta. So at this particular case, kyunki yahan pe angle theta ban gaya hai, the perpendicular distance will be equal to, not S, it will be equal to S cos theta. Okay. तो अगर एंगल आ जाएगा तो हम लोग डिस्टेंस एस नहीं लेंगे, हम लोग डिस्टेंस क्या लेते हैं, कॉस थीटा, ठीक है. यहाँ पे कोई एंगल नहीं था तो सीधा सीधा मैंने एस लिया, यहाँ पे एंगल आ गया है, थीटा आ गया, तो एस कॉस थीटा लेंगे हम लोग. ओके सो ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर सम आई विल से दैट W इज इक्वल टू हाउ मच, वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स विच इज एफ ओनली, फाइन नो प्रॉब्लम F, एंड डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू हाउ मच, डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू एस कॉस थीटा, तो F S cos theta. ओके cos theta. Got it? So this is the formula.
we have derived this using this particular diagram. Okay, if you're having any doubt, then you can type it in the chat box and you can send it to me. Okay, मैं वहाँ से read करके अभी clear out कर दूँगा. Otherwise, you can also send me afterwards. ठीक है, you can मुझे WhatsApp पे तुम message कर सकते हो कभी भी. Okay, I'm online the entire day. कभी भी कुछ डाउट रहेगा, कुछ भी रहेगा, यू कैन क्लियर इट आउट. ओके, अभी हम लोग हिस्ट्री सिविक्स वो सब नहीं कर रहे, अभी फिजिक्स में कर रहे हैं, तो थोड़ा बहुत अभी डिफिकल्ट टॉपिक है, डाउट्स आ सकते हैं. सो डोंट वरी, एनी टाइम इफ यू हैविंग एनी डाउट जस्ट मैसेज मी ऑन व्हाट्सएप, गिव मी अ कॉल, सो आई विल बी अवेलेबल. इंशाल्लाह वो प्रॉब्लम नहीं होगा. ओके, सो हेंस AW इक्वल टू FS cos थीटा. ओके, ये देखो, ये जो ए बी है ना, ये फॉर्मूला कैसे आया, ये जो ए बी है, जो डिस्टेंस ए बी है ना, अगर मैं कंसीडर करूंगा राइट एंगल ट्रायंगल ए बी सी, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल ए बी सी, इफ दिस इज थीटा, द फॉर्मूला फॉर कॉस थीटा इज एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस. ओके, एडजेसेंट साइड इज ए बी, हाइपोटेनस इज दिस ए सी. ओके, सो देयरफॉर कॉस थीटा इज ए बी अपॉन ए सी. नाउ ए सी इज व्हाट, ए सी इज माई एक्चुअल डिस्प्लेसमेंट एस, इट इज माई एक्चुअल डिस्प्लेसमेंट एस, है ना. तो AC के बदले क्या आएगा, S आएगा. तो cos थीटा इज इक्वल टू ए बी अपॉन S. तो S को ले लो इधर cos के थीटा के बाजू में, तो AB इज इक्वल टू S cos थीटा. तो ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है, ये AB क्या बन जाएगा, ये AB बन जाएगा S cos थीटा. ओके, फाइन, हेंस वी हैव गॉट दिस फॉर्मूले. नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, बाय फाइंडिंग द कंपोनेंट ऑफ फोर्स अलोंग द डिस्प्लेसमेंट. ओके, अच्छा, अब यहाँ पे क्या होता, फोर्स पूरा था एस एंगल में था. ठीक है, फोर्स वॉज अप्लाइड स्ट्रेट. इफ यू सी दिस डायग्राम, फोर्स इज अप्लाइड स्ट्रेट बट एस इज एट एन एंगल. नाउ लेट अस कंसीडर द ऑपोजिट केस. ओके, अपना जो फोर्स है, ठीक है, वो फोर्स ऐसा अप्लाई कर रहे हैं, मैं फोर्स को ही एंगल से मैं घुमा दे रहा हूँ. ठीक है, सो इंस्टेड ऑफ चेंजिंग माई एस टू कॉस थीटा, instead of changing my s to cos theta, I am now changing the direction of force only. If I change the direction of force, now look at it very carefully at this particular diagram. Okay, if you observe this diagram carefully, F was originally in this direction. Okay, and S was in this direction. Obviously, there is a particular angle between them. Okay, but what we can do is that मैं F को इस डायरेक्शन के बदले में ऐसा बना सकता हूँ. ये देखो, ये जो बना है ना, ये डायरेक्शन, मैंने F को टेढ़ा कर दिया, F को ही मैंने टेढ़ा कर दिया. अगर मैं F को टेढ़ा कर दूंगा तो F एंड S राइट नाउ दे आर इन सेम डायरेक्शन. F भी ऐसा है, ठीक है, और S भी ऐसा ही है, सेम डायरेक्शन में है. ठीक है, तो सेम डायरेक्शन में अगर रहेगा तो यहाँ पे S को चेंज करने की जरूरत नहीं, मुझे F को चेंज करना पड़ेगा. अगेन, इफ दिस इज एंगल थीटा, then theta is equal to cos theta is equal to adjacent upon hypotenuse. Adjacent is what? Adjacent is NA. Hypotenuse is PA. Okay? So therefore, I can say in this triangle PNA, observe this triangle PNA very carefully. Okay? In triangle PNA. Okay? थोड़ा slow लिख रहा हूँ मैं, mouse से लिखने को थोड़ा time लगता है, so just pay attention. Okay? In this triangle PNA, cos theta will be equal to how much? cos theta, अरे ये cos theta है, समझ जाओ, cos theta is equal to NA, ठीक है, adjacent NA upon hypotenuse. hypotenuse क्या है, in this case ये right angle triangle है, देखो angle N right angle है, और angle N के opposite side क्या है, PA, तो PA is the hypotenuse. okay, PA. ओके, फाइन, अभी PA क्या है, इफ यू ऑब्जर्व PA वेरी केयरफुली, PA इज F ओनली ना, PA इज द साइड व्हिच इज अलोंग F, है ना, सो देयरफॉर दिस इज इक्वल टू NA, NA अपॉन F, इजंट इट, सो cos थीटा इज इक्वल टू NA अपॉन F, टेक F ये cos थीटा के बाजू में, तो क्या बन जाएगा, एन ए इज इक्वल टू एफ कॉस थीटा. तो ये जो एन ए है, एन ए, इसका वैल्यू क्या हुआ, इसका वैल्यू हो गया एफ कॉस थीटा. अंडरस्टूड,
तो ये डेरिवेशन इतना तक का ही है, दैट्स इट, इतना सब एक्सप्लेन कर लो कि दैट इज मोर देन इनफ. ओके, सो हेंस वी नीड टू ड्रॉ द डायग्राम, वी नीड टू राइट इट डाउन. Na is equal to f cos theta. Okay, so work done is equal to force into displacement. Force कितना है? F cos theta. And displacement कितना है? S है. मैं S को अभी change क्यों नहीं कर रहा हूँ? क्योंकि S F का direction में ही है अभी. Okay, so from this I can say that work done. Okay, work done. This work done. This work done. It depends on three things. First, it depends upon force. Second, it depends upon theta. And third, it depends upon S. है ना, तीन चीज के ऊपर वर्क डन डिपेंड करता है. तो हेंस वर्क डन इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एफ, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट एस और कोसाइन ऑफ द एंगल थीटा. तो अगर मैं एफ एस और कॉस थीटा तीनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे वर्क डन मिल जाएगा. तो अपना ये तीन के ऊपर डिपेंड करेगा. इफ एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इफ आई चेंज फोर्स, इफ आई चेंज थीटा, इफ आई चेंज एस, देन द वैल्यू फॉर द वर्क डन विल ऑल्सो चेंज. ओके, द वर्क डन विल ऑल्सो चेंज बाय अ वेरी हाई अमाउंट. ओके, तो अपना फोर्स का वर्क डन का ऑलमोस्ट होने आ रहा है. लेट अस गो टू द नेक्स्ट टॉपिक. अच्छा, स्पेशल केसेस. स्पेशल केसेस पे अपने को देखने का. फर्स्ट केस व्हेन थीटा इज इक्वल टू जीरो. ओके, थीटा इज इक्वल टू जीरो मतलब क्या होता है? थीटा इक्वल टू जीरो का मतलब ये होता है कि थीटा इक्वल टू जीरो ये होता है कि एफ भी ऐसा ही है, एफ भी ऐसा ही है और एस भी ऐसा ही है. ओके, दोनों के बीच में एंगल कितना है? दोनों के बीच में एंगल जीरो है. Both of them are in the same line only. There is no angle between them. So cos theta is equal to how much? Cos theta is equal to 1. Okay. So therefore, F into S into cos theta will be equal to F into S into 1. So hence, W is equal to Fs. The work done is positive. Okay. जैसे देखो, ये एक पत्थर है. ये gravity के force F is equal to mg. Gravity की वजह से नीचे गिर रहा है. और displacement भी नीचे ही है. Displacement भी नीचे ही है. Force भी नीचे, displacement भी नीचे. है ना? तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि ये इन दिस पर्टिकुलर केस cos theta इज इक्वल टू हाउ मच? जीरो. सो इट इज सैटिस्फाइंग माय केस 1. ओके, नाउ लेट अस कंसीडर द सेकंड केस. ओके, सेकंड केस व्हेन theta इज इक्वल टू 90. ठीक है, अच्छा ये कोहली का अलग केस है. कूली क्या करता है? कूली जब वेट उठाता है ना, कूली के लिए, अच्छा कूली का फॉर्मूला कैसा आया? लेट मी जस्ट राइट इट डाउन साइड में. कूली इज लिफ्टिंग द वेट, वो ग्रेविटी के अगेंस्ट काम कर रहा है. तो ग्रेविटी का अपने को पता है, ग्रेविटी में क्या होता है? एफ इज इक्वल टू एम जी. है ना, एम जी. और एक कूली है, उसने उठा के अपने सर पे बैग को रख दिया. है ना, तो ये फोर्स हो गया. तो वर्क डन क्या है? वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स इन डिस्प्लेसमेंट ना. तो वर्क डन इज इक्वल टू mg, which is equal to force mg. और displacement कितना हुआ? Displacement is equal to height of the coulee. तो displacement is equal to height h. Hence work done is equal to mg h. तो ये formula आ गया अपना mg h. If you remember very carefully, mg h is also the formula for potential energy. Okay. अगर कोई चीज को उठा के मैं ऊपर रख दूंगा, then the work done to lift that body will be stored inside the body in the form of potential energy. Okay, और वही potential energy बाद में convert होके नीचे आके गिरेगा. Now in second case, if theta is equal to 90, if theta is equal to 90, then cos 90 is equal to 0. We know. Okay, so therefore, F into S into cos theta will be F into S into 0. Hence, work done will be equal to 0. तो अगर कभी भी अपने force में और displacement में अगर 90 का angle आ गया, ठीक है, मतलब कैसा होगा 90 का angle? मतलब कैसा, मैं दिखाता हूँ एक second. अगर एक block ऐसा है, एक पत्थर का एक ब्लॉक ऐसा रखा हुआ है, मैंने अगर फोर्स लगाया ऐसा, ठीक है, एफ लगाया मैंने ऐसा, ये एफ है, और पत्थर गया ऐसा, डिस्प्लेसमेंट हुआ ऐसा, फॉर एग्जांपल ये ऐसा गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया इसका ऐसा, तो दोनों के एंगल क्या है? नाउ एंगल इज 90. सो इन दिस पर्टिकुलर केस, डिस्पाइट द फैक्ट दैट माय ब्लॉक इज मूविंग, बट स्टिल वर्क डन विल बी इक्वल टू हाउ मच? जीरो. व्हाई? बिकॉज cos 90 इज इक्वल टू हाउ मच? जीरो. ये ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला में है. ओके, नेक्स्ट एग्जांपल क्या है? व्हेन अ कूली वॉक्स ऑन हॉरिजॉन्टल ग्राउंड व्हाइल कैरिंग अ लोड ऑन हिज हेड. ठीक है, तो एक कूली है, वो कूली के सर पे ये रखा हुआ है, कुछ सामान रखा हुआ है. तो कूली यहां से चल के पॉइंट ए से वो चल के
दूर यहाँ चला गया, पॉइंट बी पे चला गया, पॉइंट बी पे चला गया वो, ठीक है। अभी कुली यहाँ पर है और उसके सर पे बैग ऐसा रखा हुआ है, ठीक है। मैंने कुली वॉक्स ऑन हॉरिजॉन्टल ग्राउंड व्हाइल कैरिंग अ लोड ऑन हिज हेड, नो वर्क इज डन अगेंस्ट द फोर्स ऑफ ग्रेविटी। तो ग्रेविटी अगेंस्ट कोई वर्क डन नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि देखो बैग मूव होके गया ऐसा ऐसा, है ना, बैग यहाँ से मूव होके ऐसा चला गया, तो दिस इज माई डिस्प्लेसमेंट एस, है ना। एंड ग्रेविटी इज वॉट, ग्रेविटी इज डाउनवर्ड, सीधा जमीन की तरफ ऐसा, तो दिस इज माई फोर्स ऑफ ग्रेविटी एफ। सो वॉट इज द एंगल बिटवीन दैम, द एंगल बिटवीन दैम इज 90, ओके। तो हैंस इन दिस पर्टिकुलर केस, देखो कोहली ने बैग को उठा के अपने सर पे रखा, उसके लिए डेफिनेटली एनर्जी स्पेंड होगा, हम लोग ने ऊपर ही देखे MGH। लेकिन जब कोहली चल के पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाएगा, तो विथ रिस्पेक्ट टू द बैग हाउ मच ऑफ एनर्जी इज बीइंग स्पेंड, जीरो, क्योंकि एफ और एस के बीच में एंगल 90 है। बट दैट डज नॉट मीन कि कोहली कोई काम नहीं कर रहा, द कोहली डज वर्क अगेंस्ट द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, ओके। क्योंकि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का डायरेक्शन नीचे की तरफ नहीं है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का डायरेक्शन है अलोंग द सरफेस, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है ऐसा, ठीक है। अगर कुली आगे जा रहा है तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पीछे ऑपोजिट ऐसा, और डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऐसा, तो ये 90 नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एंगल इज इन द सेम लाइन, तो यहाँ पे वर्क डन रहेगा। तो जब कुली चलता है तो वो फ्रिक्शन को ओवरकम करता है, और जब कुली सामान को उठाता है तो वो ग्रेविटी को ओवरकम करता है। तो दोनों अलग अलग केसेस में दो अलग अलग फोर्स काम कर रहे हैं, चलते टाइम ग्रेविटी का कोई इफेक्ट नहीं है, और बैग को उठाते टाइम फोर्स का कोई असर नहीं है, ठीक है। आई होप कि तुमको समझ में आया, कुछ डाउट रहेगा तो तुम मुझे पूछ सकते हो, ओके। आई एम गोइंग अ लिटिल बिट फास्ट आई नो, बट दैट इज बिकॉज आई वॉन्ट टू कवर अप दिस टॉपिक लिटिल अर्ली, इफ यू आर नॉट एबल टू कोप अप देन टेल मी, ओके। एक और एग्जांपल क्या रहेगा, व्हेन द बॉडी मूव्स इन अ सर्कुलर पाथ, ओके। सर्कुलर पाथ का एग्जांपल इज आल्सो फैंटास्टिक, ओके। व्हेन अ बॉडी इज मूविंग इन अ सर्कुलर पाथ लाइक दिस, ओके, देन द वर्क डन टू कंप्लीट सर्कल इज कॉल्ड अ सेंट्रीपेटल फोर्स। आई अज्यूम के सेंट्रीपेटल फोर्स हमने पहले किए थे, ये जो एफ है ना, द फोर्स व्हिच इज रिक्वायर्ड टू कंप्लीट सर्कुलर मोशन इज कॉल्ड अ सेंट्रीपेटल फोर्स। तो ये फोर्स एफ है वो सेंट्रीपेटल फोर्स है। और अगर यहां पे अगर रस्सी टूट गया तो पत्थर कैसा जाएगा, ऐसा जाएगा, डिस्प्लेसमेंट एस विल बी लाइक दिस, डायरेक्टली नीचे की तरफ। दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90। सो इन दिस पर्टिकुलर केस द एंगल बिटवीन एफ एंड एस इज इक्वल टू हाउ मच, 90। हेंस एज द एंगल इज 90 एंड वी नो दैट इफ थीटा इज इक्वल टू 90 द वर्क डन इज इक्वल टू 0। तो यहां पे तुम पत्थर को कितना भी बैठ के घुमाओ, द वर्क डन इज इक्वल टू हाउ मच, 0। लेट मी टेल यू अ वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल, ओके। अगर अर्थ सन के अराउंड घूम रहा है इन अ सर्कुलर ऑर्बिट, ओके, और कितने करोड़ों करोड़ों सालों से घूमे जा रहा है, इतना बड़ा प्लैनेट अर्थ घूमे जा रहा है, ठीक है। तो सन ने कितना वर्क डन किया अर्थ को घुमाने के लिए, 0, ठीक है। इतना बड़ा अर्थ है, क्रोर्स मिलियंस एंड ट्रिलियंस एंड सेप्टिलियन टन्स ऑफ अर्थ मूविंग अराउंड स्पेस, मूविंग विद द स्पीड ऑफ थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स पर आवर, but the amount of work done is equal to how much, it is equal to 0, kyun, kyunki earth jo hai circular orbit mein ghum raha hai, theek hai, to aisa bhi hota hai. agar tum electron ko dekhoge, electron is moving in a circular orbit around the nucleus, hai na, to nucleus ne kitna energy spend kiya electron ko ghumane ke liye, 0, kyun, kyunki it is moving in a circular orbit, okay. so condition for the work done by a force to be 0, acha do condition hai. pehla condition hai ki displacement s ko 0 bana do, ठीक है, या तो अपना S जीरो हो गया, डिस्प्लेसमेंट मूव हुआ ही नहीं, वो जो वॉल को धक्का मार रहा था ना, वॉल धक्का मारते मारते मतलब वॉल मूव हुआ ही नहीं, तो वहां पर वर्क डन इज 0, और थीटा इज इक्वल टू 90 बिकॉज़ cos 90 इज इक्वल टू 0, ओके, फाइन। सो देयर आर टू कंडीशंस व्हेन द वर्क डन बाय अ फोर्स विल बी इक्वल टू हाउ मच, 0। और लास्ट केस है केस 3, ठीक है। केस 3 का व्हेन cos थीटा, व्हेन थीटा इज 180। अब इसका एग्जांपल क्या है, इसका एग्जांपल इज सेम फ्रिक्शन, ओके, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कुली के टाइम पे बताया था। कुली जब चलता है, या फिर चलो कोई एक बैग, एक ब्लॉक जो है जमीन पे रखा हुआ है, ठीक है, अगर ये ब्लॉक मूव हो रहा है आगे की तरफ, इफ द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द ब्लॉक इज आगे की तरफ एस, देन द फ्रिक्शन विल बी पीछे की तरफ एफ, ओके, दिस इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ, ओके। So in this case, the angle between them, अगर मैं S को ऐसा same line में लिख दूँ, the angle between them is equal to how much? It is equal to 180.
is equal to 180. So at this particular case, theta is equal to 180, and cos 180 I know it is equal to how much? Cos 180 is equal to minus of 1. So work done is equal to minus of f into s. ये minus sign कहाँ से आया? जो cos theta था ना वो minus 1 हो गया. तो f into s into minus 1 is minus fs. So work done is negative. Okay. तो work done zero भी हो सकता है, work done positive भी हो सकता है, और work done नेगेटिव भी हो सकता है. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन कि तुम कहाँ से मूव कर रहे हो, क्या ऑब्जेक्ट मूव कर रहे हो, किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, तुम्हारा फोर्स किस डायरेक्शन में जा रहा है, एंगल किस डायरेक्शन में जा रहा है. ठीक है, तो जरूरी नहीं है कि वर्क डन हमेशा पॉजिटिव ही रहे, वर्क डन जीरो भी हो सकता है, वर्क डन नेगेटिव भी हो सकता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल ये जो फ्रिक्शन वाला एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल वही है. ठीक है, आई विल नॉट एक्सप्लेन दैट अगेन. ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, व्हेन अ बॉल ऑफ मास m इज थ्रोन अपवर्ड्स फ्रॉम a टू b टू हाइट h, the displacement h upward is opposite to the force of gravity. Okay, ye next example hai. Now when you have thrown a ball and the ball is going upwards, to ball is going upwards, isn't it? S upar ki taraf hai, but the gravity is acting what? It is acting downwards. Gravity hamesha downwards hota hai. So this is the amount of force f. Again the angle between them is equal to how much? The angle between them is equal to 180. Okay, force F is what? F is mg. Okay, F is equal to mg. Force of gravity is equal to how much? Mg. That we know. And distance s kitna upar kitna cover up kiya? Height h ke barabar. So w is equal to minus mg h. Hence that is the answer. Okay, fine. So ye ho gaya apna second case also. Now let us go to the next case. Acha, ye wahi uska diagram diya hua hai. अच्छा, अज्यूम करो कि ये अपना ग्राफ है. ऑन एक्स एक्सिस आई एम हैविंग डिस्प्लेसमेंट एंड ऑन एफ वाई एक्सिस आई एम हैविंग फोर्स एफ. ठीक है, ग्राफ में प्लॉट कर रहा हूँ. ठीक है, तो जितना मैं फोर्स बढ़ाते जा रहा हूँ उतना डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ते जाएगा, है ना. अगर तुम्हारे पास एक क्या बोलते हैं कुछ एक क्रिकेट बॉल है, तुम कम फोर्स से फेंकोगे तो तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट भी कम ही रहेगा, और ज्यादा फोर्स से फेंकोगे तो डिस्प्लेसमेंट भी ज्यादा ही रहेगा, है ना. तो एज द फोर्स गोज ऑन इंक्रीजिंग द डिस्प्लेसमेंट विल ऑल्सो गो ऑन इंक्रीजिंग, है ना. सो वर्क डन विल बी इक्वल टू हाउ मच? वर्क डन विल बी इक्वल टू द टोटल एरिया बिलो दिस पर्टिकुलर लाइन ओ ए. ये लाइन के नीचे का एरिया तुम देखोगे ना तो ट्राइंगल जैसा हो जाएगा. इट इज लाइक ओ ए बी. वट इज द फॉर्मूले फॉर एरिया ऑफ अ ट्राइंगल? एरिया ऑफ अ ट्राइंगल इज हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. ओके, सो हाफ इंटू बेस इज वॉट एस एंड हाइट इज वॉट एफ. तो वर्क डन इज इक्वल टू हाफ इंटू एफ इंटू एस. Okay, so this is the general formula for work done. If force is directly proportional to displacement, if force is increasing and displacement is also increasing, only in that particular case. Okay, fine. And ये apply होगा आगे के sums में, वो हम लोग देखेंगे. अभी सिर्फ ये याद रखो कि अगर force displacement से directly proportional है तो at that particular case work done is half into fs. Okay. ठीक है. Now let work done by the force of gravity w is equal to mgh. ठीक है, तो वर्क डन इज इक्वल टू हाउ मच? mgh. एंड वर्क डन इज आल्सो इक्वल टू फोर्स ऑन डिस्प्लेसमेंट fs. तो वर्क इज fs एंड वर्क इज आल्सो इक्वल टू mgh. दिस आर द टू डिफरेंट फॉर्मूलेस फॉर वर्क. ओके, द वर्क डन बाय द फोर्स ऑफ ग्रेविटी इज सेम वेदर द पर्सन कम्स फ्रॉम अ सर्टन हाइट यूजिंग द स्टेयर्स और स्लोप और लिफ्ट. ओके, तो यहाँ पे देखो कुछ और इन्फॉर्मेशन नहीं दिया हुआ है, सिर्फ m मास, g ग्रेविटी और h, दैट्स इट. अभी अगर तुम्हारे बिल्डिंग से उतर रहे हो, ठीक है, तुम्हारे बिल्डिंग पे जो तुम्हारा घर है, अज्यूम करो कि इट इज एट द हाइट ऑफ 50 मीटर्स फ्रॉम द ग्राउंड. ओके, लेट अस अज्यूम इट्स अ वेरी टॉल बिल्डिंग. ओके, एंड व्हेन यू केम टू द ग्राउंड फ्लोर, तुम 50 मीटर नीचे आ गए तुमने. ठीक है, सो द अमाउंट ऑफ वर्क डन इफ यू कम डाउन बाय स्टेयर्स और इफ यू कम डाउन बाय लिफ्ट विल बी सेम, बिकॉज इन बोथ द केसेस, इन द केस ऑफ लिफ्ट and in the case of stairs, you are covering the same height. ठीक है, your mass remains the same. तुम्हारा mass, तुम्हारा weight अचानक से change नहीं हो जाएगा. And gravity the earth पे depend करता है, gravity भी change नहीं हो जाएगा. So work, thus work done by the force of gravity is same whether the person comes on from the certain height using the stairs or slope or a lift. और slope का मतलब है एक slide लगा हुआ है. ठीक है, घर के बाहर से slide लगा हुआ है, slide में एकदम zoom करके vessel wall की तरह नीचे आ गया. तो it doesn't matter. ठीक है, किसी भी तरीके से आया, लेकिन work done will be same only. Okay, what is the unit of work done? The unit of work done is joules
ओके okay, मैंने स्टार्टिंग में बताया था एनर्जी का भी यूनिट जूल्स ही है, दोनों का यूनिट जूल्स है. ओके वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, दिस इज द फॉर्मूला. वर्क डन का यूनिट क्या है? जूल, 1 जूल. फोर्स का यूनिट क्या होता है? न्यूटन, तो हेंस 1 न्यूटन. एंड डिस्प्लेसमेंट कितना होता है? डिस्प्लेसमेंट का यूनिट होता है मीटर, 1 मीटर. ओके सो हेंस आई कैन से दैट 1 जूल ऑफ वर्क. Okay, now this is very important. If you understand the formula, then automatically you will be understanding the definition also. 1 joule of work is said to be the work done when a force of 1 newton displaces a body through a distance of 1 meter. Okay, so basically the same statement is given in the form of sentence. Okay, so that is the definition. 1 joule is equal to 1 newton into 1 meter. So hence, 1 joule of work is said to be the work done when a force of 1 newton displaces a body through a distance of 1 meter in its own direction. Okay. तो एकदम आसान है definition. इसको learn करना है, learn करके लिख के देने का है कल मुझे. Okay, जो जो मैं marking करके दूंगा वो सब पूरा मुझे करके देने का है. ठीक है, अभी फटाफट अपने को cover up करने का. Okay. अभी हम लोग अगर bigger unit of work बोलेंगे, bigger बड़ा unit, ये तो चलो 1 जूल हो गया. 1 किलो जूल कितना होता है? 1000 जूल्स, 10^3 जूल्स. 1000 मीन्स किलो जूल्स. 1 मेगा जूल, मेगा जूल मतलब कितना? 1 मिलियन, मिलियन मतलब 10 लाख. ओके, तो 10 लाख में 6 जीरो होते हैं, 10^6 जूल्स. ओके, 1 गीगा जूल, गीगा मतलब कितना? 1 बिलियन, बिलियन में कितना होते हैं? 9 जीरो होते हैं. ठीक है, तो 10^9 जूल्स. ठीक है, तो अगर कोई आके बोलेगा कि हाँ ठीक है अब्दुल्ला, 1 मिलियन जूल एनर्जी वॉज स्पेंट टू मूव दिस ब्लॉक, सो दिस मीन्स हाउ मच एनर्जी वॉज स्पेंट? 1 मेगा जूल्स. ओके, तो ये हम लोग जनरली यूज करते हैं हमारे डे टू डे लाइफ के अंदर, किलो जूल, मेगा जूल, गीगा जूल. ओके, एंड नेक्स्ट इज व्हाट सीजीएस यूनिट. सीजीएस एज वी नो सेंटीमीटर ग्राम सेकंड यूनिट, मतलब छोटा वाला. इन छोटे वाले दिस थिंग द यूनिट ऑफ वर्क डन इज नॉट जूल. ओके, जैसे वेट देखो, किलोग्राम होता है, ग्राम होता है. ठीक है, फोर्स देखो, न्यूटन होता है और डाइन होता है. ठीक है, वैसे ही वर्क डन जो जूल है ना, 1 जूल, वो सीजीएस में क्या होता है? वो 1 अर्ग होता है. जो फोर्स 1 न्यूटन होता है एमकेएस में, वो सीजीएस में क्या होता है? 1 डाइन होता है. और लेंथ एमकेएस में हम लोग कैसे मापते हैं? 1 मीटर. तो सीजीएस में हम कैसे मापेंगे? 1 सेंटीमीटर. सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ सीजीएस सिस्टम. 1 अर्ग ऑफ वर्क इज सेट टू बी डन when a force of 1 dyne displaces a body through a distance of 1 centimeter in its own direction. 1 erg of work is done when a force of 1 dyne displaces the body by 1 centimeter in the own direction. So basically statement ko hi apan ne likh diya direction definition mein, to apna answer ban jayega. Theek hai, fine. Let us go to the niche kya likha hua hai iske, this one se. अच्छा, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट आंसर है, 2 मार्क के लिए बहुत बार आया हुआ है. ठीक है, अपने को ये निकालने का है कि 1 जूल में कितने अर्ग होते हैं. ठीक है, अब अगर मैं ये बोलूं कि 1 किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, तो तुम मुझे बता दोगे कि हाँ सर, 1 किलोग्राम के अंदर 1000 ग्राम्स होता है. अगर मैं 1 ग्राम 1 ग्राम 1 ग्राम करके 1000 ग्राम कर दूंगा तो क्या हो जाएगा? मेरा 1 किलोग्राम हो जाएगा. इन द वेरी सेम मैनर नाउ आई हैव टू डिफाइन के 1 जूल के अंदर कितने अर्ग होते हैं. 1000 नहीं होता, 1000 से ज्यादा होते हैं. अभी देखते कितना होता है. ठीक है, 1 जूल का फॉर्मूला अपने को पता है, 1 न्यूटन इनटू 1 मीटर. वी हैव डन दिस डेफिनेशन जस्ट 2 मिनट्स अगो. अब 1 न्यूटन के अंदर होता है 10^5 डाइन. 10^5 मतलब 1 लाख. 1 लाख डाइन से जाके होता है 1 न्यूटन. और 100 सेंटीमीटर मतलब 10^2 है ना, 10 × 10 = 100. 100 सेंटीमीटर से होता है 1 मीटर है ना. तो 1 न्यूटन क्या बन जाएगा? 10^5 डाइन. और 1 मीटर क्या बन जाएगा? 10^2 सेंटीमीटर. ओके, तो 10^5 × 10^2. जब नंबर्स मल्टीप्लाई होते हैं तो उनका पावर होता है ऐड. जब नंबर्स मल्टीप्लाई होते हैं तो पावर होता है ऐड. तो यहाँ पे 10 और 10 मल्टीप्लाई हो रहा है तो पावर 5 + 2 क्या हो जाएगा? 7. डाइन इनटू सेंटीमीटर, नाउ वी हैव डन दिस प्रीवियसली. ओके, डाइन इनटू सेंटीमीटर इज व्हाट? जस्ट वन सेकंड. डाइन इनटू सेंटीमीटर इज अर्ग. ओके, सो हेंस इट विल बिकम 10^7 अर्ग. So 1 joule is equal to 10^7 ergs. Fine. So this is a very important answer. They have asked this thing many a times.
either in the form of an answer or in the form of an MCQ. Fill in the blank. Okay, like what is 1 joule defined in terms of ergs? So 10 to 7 ergs. Okay, 1 joule is equal to dash ergs. 1 joule is equal to 10 to 7 ergs. Okay. Or they can ask in the form of a 2 mark question where you have to solve this thing. यहाँ से start करना है, ठीक है? तभी अगर 2 mark के लिए अगर answer आ गया तो अपने को start करना है यहाँ से और खत्म करने का है यहाँ पर. Okay. तो ये भी बहुत important answer है, बहुत बार आ चुका है, इसको अच्छे से करने का. ठीक है, ये part भी लिख के देने का है, मैं marking में ये include करूँगा. Now next topic. Power. Okay. अब power क्या होता है? ठीक है. पावर को समझने के लिए तुम दो एग्जाम्पल समझो बहुत ही आसानी से. ओके, पहला एग्जाम्पल क्या है? पहला एग्जाम्पल ये है कि अज्यूम करो कि एक आदमी है, दो लोग हैं, पर्सन ए एंड पर्सन बी. ओके, अब दोनों को मैंने एक काम दिया, सेम काम दिया. क्या काम है? दोनों को मैंने बोला कि 10 कार्टून उठा के पॉइंट ए से पॉइंट बी पे रख दो, 10 मीटर दूर. पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच में डिस्टेंस 10 मीटर दूर है. ठीक है, बिकॉज बोथ ऑफ देम आर डूइंग द सेम वर्क. ओके, दोनों के दोनों सेम काम कर रहे हैं, 10 कार्टून उठा के 10 मीटर दूर रख देने का है, खत्म, दैट्स इट. ओके, सो 10 कार्टून का वेट पकड़ लो कितना है, फॉर एग्जाम्पल 10 किलो करके. ठीक है, टोटल वेट तो बेसिकली, हाँ ठीक है, समझो, समझ जाओ, मतलब इसका एक पर्टिकुलर एक वेट रहेगा, उसका क्या रहेगा, एक आदमी ने कर लिया उसको 1 घंटे में और दूसरे आदमी ने उसको कर लिया 10 मिनट में. ठीक है, बोथ ऑफ देम हैव, कीप इन माइंड, बोथ ऑफ देम हैव डन द सेम अमाउंट ऑफ वर्क, बट वन पर्सन हैज डन दिस इन 1 आवर एंड द सेकेंड पर्सन हैज डन दिस इन 10 मिनट्स. तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है पावर का. सेकेंड पर्सन का पावर ज्यादा है, भले वो कैसा सेम काम कर रहा है लेकिन उसने बहुत ही कम टाइम में उसने कर दिया. सो हेंस पावर कैन बी डिफाइंड, पावर कैन बी डिफाइंड एज द रेट ऑफ डूइंग वर्क, कि कितना जल्दी जल्दी वो काम कर रहा है. ओके, तो ये हो गया पावर. पावर और वर्क डन दोनों सेम चीज नहीं है. यहाँ पे पर्सन ए पर्सन भी दोनों ने सेम वर्क डन किया लेकिन क्योंकि एक ने जल्दी किया उसका पावर ज्यादा है और एक ने स्लो किया उसका पावर कम है. And it is a scalar quantity. Okay, we are not concerned about direction. Rate का मतलब क्या होता है? Rate कभी भी दिया ना तो मतलब we have to divide. Okay, product का मतलब multiply, rate का मतलब divide. तो rate of doing work with respect to time, obviously. So hence power P is equal to work done upon time. तो P is equal to W upon T. Hence this is the formula for power. और ये जो blue में दिया है ना, that is the definition of power. दोनों learn करने का है. Okay. तो हेंस आई कैन से दैट पावर दो फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है. द पावर डिपेंड्स अपॉन टू फैक्टर. फर्स्ट, पावर डिपेंड्स अपॉन द वर्क डन, कितना वर्क डन हो रहा है. ओके, वर्क डन ज्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, कितना हो रहा है. ओके, एंड सेकंड फैक्टर इज टाइम टी. ओके, कितना जल्दी टाइम हो रहा है, फटाफट हो रहा है, स्लो हो रहा है, कैसा हो रहा है. द यूनिट ऑफ वर्क डन इज व्हाट? द यूनिट ऑफ वर्क डन इज जूल्स. And the unit of time is what? Seconds. The power is also equal to joules upon second. Okay. अब मैंने जो example दिया था ना, same example उन्होंने लिए. उन लोग ने person A, person B ने, उन्होंने कूली A, कूली B लिए. If a coolie A takes 1 minute और दूसरा कूली B है उसने 2 मिनट लिया, तो कूली A ने जल्दी काम किया ना, उसने 1 मिनट में ही सामान उतार दिया. और जो कूली नंबर B है उसने स्लो काम किया, उसको डबल टाइम लगा. Hence कूली नंबर A, कुली ए इज हैविंग मोर पावर एंड कुली बी इज हैविंग लेस पावर. ओके, और यहाँ पे देखो डेफिनेशन अपने को सॉल्विंग दिया है, वो भी अपने को करने है. W इज इक्वल टू F इनटू S, पावर इज W अपॉन T. तो W क्या है? FS ना, तो W के बदले FS आएगा, FS अपॉन T. S इज वॉट? डिस्प्लेसमेंट. लुक एट दिस थिंग, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है ना. डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम किस चीज का फॉर्मूला है? V का, वेलोसिटी का, एवरेज स्पीड का. तो हेंस पावर इज ऑल्सो इक्वल टू फोर्स इंटू स्पीड. तो ये F into ना, F into S upon T क्या बन जाएगा? V बन जाएगा. तो F into V हो जाएगा ये. ठीक है, तो this is another formula for power. So पहला formula मैंने ऊपर देखे थे, नीचे दूसरा formula यहाँ पे नीचे भी दिया हुआ है. तो अगर तुमको force दिया हुआ है और तुम्हारे पास अगर velocity है, ये दो चीज़ है, तो तुम power भी निकाल सकते हो. ठीक है, okay? Now units of power. ठीक है, आज यहाँ तक का कर लेते हैं. Now,
Now the unit of power is named after the person who invented steam engine. Okay, the first person who invented steam engine, जिसने पूरा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्टार्ट किया, वेरी इंपॉर्टेंट इन्वेंशन है. अगर स्टीम इंजन नहीं होता तो हम इतना ट्रेड कॉमर्स इंडस्ट्री डेवलप नहीं कर पाते, दुनिया इतनी तरक्की नहीं कर पाती. ओके, द नेम ऑफ दैट पर्सन वॉज जेम्स वॉट. ओके, WATT, वॉट, जेम्स वॉट, ही वॉज द इन्वेंटर ऑफ स्टीम इंजन. अब उनको ही रिस्पेक्ट देने के लिए हम लोग ने पावर को क्या डिफाइन कर दिया, हम लोग ने पावर को डिफाइन कर दिया 1 watt. ओके, वॉट इज द सिंबल ऑफ यूनिट ऑफ पावर. ओके, वर्क डन का क्या है, वर्क डन का है जूल्स. फोर्स का क्या है, फोर्स का है न्यूटन. और पावर का क्या है, पावर का है वॉट, ये याद रखो. तो 1 watt इज इक्वल टू वर्क डन 1 joule अपॉन 1 second टाइम. ओके, सो 1 joules पर सेकेंड, दैट इज द यूनिट ऑफ पावर. ओके, अगर मैं 1000 watt की बात कर रहा हूँ तो 1 kilowatt, अगर मैं 1 million watt की बात कर रहा हूँ तो 1 megawatt, और अगर मैं 1 billion watt की बात कर रहा हूँ तो 1 gigawatt. तो ये बेसिकली 1000 million billion वैसा बताया गया. 1000 में 10^3 होता है, 1 million में 10^6 होता है, और 1 billion में 10^9 होता है. ठीक है, और छोटे में अगर जाएंगे मिलीवाट, मिली मतलब 1/1000 हिस्सा, 10^-3, और माइक्रो मतलब 10^-6, बहुत छोटा. सो बिग यूनिट्स में क्या आएगा, बिगर यूनिट्स में 10^3 kilowatt, 10^6 megawatt एंड 10^9 gigawatt, और स्मॉल यूनिट्स में क्या आएगा, मिलीवाट 10^-3 एंड माइक्रोवाट 10^-6. ओके, एंड इन सीजीएस, सीजीएस में क्या होगा, सीजीएस के अंदर मैं ये बोल सकता हूं कि 1 watt इज इक्वल टू 1 joules per second, बट वी हैव स्टडीड दैट 1 joule इज इक्वल टू 10^7 ergs, है ना, ऊपर देख चुके हम लोग वो आंसर. तो यहां पे 1 watt इज इक्वल टू 10^7 अर्ग्स पर सेकेंड, सिर्फ 1 joule के बदले, ये जो टर्म है ना 1 joule, इसके बदले ये आ गया है, इसके बदले 10^7 ergs आ गया है, दैट्स इट. और बाकी जो सेकेंड इनवर्स था, वो सेकेंड इनवर्स जो यहाँ पे लिखा हुआ वही सेम मैंने यहाँ पे लिख दिया, दैट्स इट. सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन SI यूनिट एंड CGS यूनिट ऑफ पावर. ठीक है, अब कैसे हम लोग ने वर्क डन में जूल और अर्ग बोले थे, वैसा यहाँ पर वॉट का कोई छोटा यूनिट नहीं है, वॉट मतलब वॉट ही है. ठीक है, 10^7 ergs करेंगे तो 1 watt आएगा, उसका CGS यूनिट लेने की जरूरत नहीं है. हॉर्स पावर, अच्छा दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. स्टार्टिंग में ट्रेन यूज होने से पहले, गाड़ी यूज होने से पहले, दुनिया भर में लोग क्या यूज करते थे, दे यूज टू यूज हॉर्स. लंदन में, अमेरिका में, बड़े बड़े शहर में, शहर के बीचों बीच घोड़ा गाड़ी चलती थी, घोड़ा लगाते थे लोग, घोड़ा से सामान खींचते थे, दैट वॉज द बेसिक यूनिट. ओके, तो अचानक क्या हो गया, फिर बाद में गाड़ी इन्वेंट हो गई, कार इन्वेंट हो गया. ओके, और नया नया इन्वेंशन है कार, अभी जस्ट कार मार्केट में आया है. ओके, तो पुराने टाइम पे क्या होता था कि अगर लोगों को इतना सामान लेके जाने का है तो लोग एक घोड़ा लगा देते कि एक घोड़े में इतना पावर है कि इतना सामान को खींच लेगा. सो दैट इज 1 horsepower. अगर मुझे बड़ा सामान खींचने का है तो मुझे 2 घोड़े चाहिए रहेंगे 3 घोड़े चाहिए रहेंगे. ओके, सो बेसिकली जब गाड़ी इन्वेंट हुई तो उन लोग ने गाड़ी को कंपेयर किए हॉर्स के साथ. ठीक है, उन्होंने बोले कि अगर आपको 1 horsepower का अगर आपको पावर चाहिए तो आप ये गाड़ी ले लो, क्योंकि ये गाड़ी भी 1 horsepower 1 HP है. अगर आपको 2 horsepower चाहिए, अगर आपको 2 घोड़े जिसका पावर जितना ये चाहिए, तो ये गाड़ी ले लो. मतलब अलग अलग मॉडल आते थे, ये गाड़ी इज 1 HP, ये गाड़ी इज 2 HP, ये गाड़ी इज 3 HP, ये गाड़ी इज 4 HP, ऐसा करके पुराने जमाने में अलग अलग मॉडल आते थे. ओके, तो लोग आते थे आके पूछते थे कि हाँ देखो मुझे रोज 50 किलो सामान खींचने का है. हाँ तो ठीक है, 1 horsepower ले लो, 1 horsepower 50 किलो आराम से ले लेगा. कोई दूसरा आदमी आके बोलेगा नहीं मुझे 200 किलो खींचने का है, तो बोला 2 horsepower ले लो. सो बेसिकली दिस इज वाई द यूनिट ऑफ पावर वॉज वेरी क्लियरली एंड इजिली डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ हॉर्स पावर. ठीक है, आजकल जो गाड़ियाँ आती है वो 200-300 horsepower की भी आती है, मतलब एक कार के इंजन में 200 horsepower. ठीक है, तो 1 HP इज बेसिकली इक्वल टू 746 watt. तो अगर 746 watt अगर मैं लूंगा तो दैट विल बी इक्वल टू 1 HP, और 746 डिवाइड बाय 1000, किलो में कन्वर्ट करूंगा तो डिवाइड बाय 1000, तो डेसिमल 3 बार शिफ्ट होगा, 0.746 kilowatt. ओके, डिफरेंस बिटवीन वर्क एंड पावर. ओके, वर्क इज डन बाय फोर्स इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, एंड पावर इज द, ये स्टार्टिंग में डेफिनेशन दिया हुआ है, वर्क इज प्रोडक्ट ऑफ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, W इज इक्वल टू F इनटू S, एंड पावर इज वर्क डन अपॉन टाइम.
ठीक है, वर्क डज नॉट डिपेंड अपॉन टाइम. वर्क तुम वर्क के फॉर्मूले में एफ इंटू एस है, कॉस थीटा है, थीटा है, कहीं पर भी वर्क के फॉर्मूले में टाइम नहीं आता, बट पावर के फॉर्मूले में टाइम आता है. द पावर स्पेंड डिपेंड्स अपॉन द टाइम. द यूनिट ऑफ वर्क इज जूल्स जे एंड द यूनिट ऑफ पावर इज डब्ल्यू. ओके फाइन, ठीक है. तो टुडे आई एम डूइंग टिल ओवर हियर. ओके, आई नो थोड़ा टॉपिक बाकी है, बट दैट विल रिक्वायर मी अ लिटिल बिट ऑफ एक्सप्लेनेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल्स एंड एवरीथिंग ऑल्सो. So we'll do that tomorrow and we'll start with the sums a little bit. Okay. So sums mein kal samjhaunga. Aaj agar wo karenge to bahut zyada ho jayega. Theek hai. So Abdullah, I'll be sending you two things. First, I'll be sending you the same PDF file from which I'm explaining and I'll be highlighting certain parts of it. Ek to jo blue box mein diya hai wo to karne ka hi hai. और दूसरी बात क्या है कि जो मैं हाईलाइट करूंगा वो भी तुमको करके देने का है, वो तुमको समझ में आएगा, मैं तुमको सेंड करता हूँ ग्रुप में, ठीक है. एंड सेकंड थिंग इज ये आई विल बी अपलोडिंग दिस एक्सप्लेनेशन ऑन यूट्यूब एंड आई विल बी सेंडिंग द लिंक इन द ग्रुप. ओके, इफ यू हैव एनी डाउट गो थ्रू दैट पर्टिकुलर एक्सप्लेनेशन अगेन. इफ यू हैव एनी डाउट आफ्टरवर्ड्स, उसके बाद भी कोई डाउट रहेगा, जस्ट गिव मी अ मैसेज ऑन व्हाट्सएप, गिव मी अ कॉल. ओके, बट वट एवर इट इज, आज ये टॉपिक अपने को ये पावर तक अपने को खत्म करने का है, ठीक है. कल अपने को सिर्फ एनर्जी कंज्यूम्ड और सम्स वो अपने को देखने का है. ये मैं चाहता हूँ कि आज ही अपना खत्म हो जाए. ओके, तो ये फर्स्ट पार्ट है चैप्टर का, आगे और भी चार चैप्टर बाकी है, ठीक है. सो आई एम एंडिंग द लेक्चर राइट नाउ. फाइन, अल्लाह हाफिज, आई विल सेंड दिस थिंग.